वेलकम बैक माय चैनल सैफ अली 2.0। तो दोस्तों, अगर आपके मोबाइल में भी व्हाट्सअप पर नोटिफिकेशन का साउंड का प्रॉब्लम आ रहा है, अगर आपके मोबाइल पर व्हाट्सअप पर कोई भी मैसेज आता है और उसकी आवाज़ नहीं आती, तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने का मुकम्मल तरीका मैं आपको बताऊंगा। आपने वीडियो गौर से देखनी है। तो दोस्तों, सिंपल आपने अपनी व्हाट्सअप को यहाँ से ओपन कर लेना है। व्हाट्सअप को ओपन करते ही यहाँ पे राइट साइड पे ऊपर 3 डॉट का निशान है, आपने सिंपल यहाँ पर क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आप यहाँ नीचे देखेंगे, यहाँ सेटिंग लिखा होगा। ठीक है दोस्तों, आपने यहाँ सिंपल यहाँ पर क्लिक कर देना है सेटिंग पर। सेटिंग को ओपन करते ही दोस्तों आपने यहाँ पर नीचे आना है। नीचे यहाँ पर नोटिफिकेशन का ऑप्शन दिया होगा, आपने सिंपल यहाँ पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आने के बाद दोस्तों यहाँ सबसे ऊपर सेटिंग में लिखा होगा कन्वर्सेशन टून। दोस्तों यहाँ अगर आपकी ये सेटिंग ऑफ हुई हुई है तो आपने सिंपल इसे ऑन कर लेना है। ठीक है दोस्तों, इसकी वजह से भी आपके व्हाट्सएप के जो मैसेज हैं उसकी आवाज़ बंद हो सकती है, तो आपने सिंपल इस सेटिंग को ऑन कर लेना है। उसके बाद दोस्तों आपने यहाँ नीचे आना है, दूसरे नंबर पर आप देखेंगे यहाँ नोटिफिकेशन टून लिखा होगा, तो आपने सिंपल यहाँ पर क्लिक कर लेना है। यहाँ पर आपके नोटिफिकेशन पर जो भी आप साउंड, जो भी आप गाना वगैरह लगाना चाहते हैं तो यहाँ से लगा सकते हैं। ठीक है दोस्तों, आप कोई भी एक रिंगटोन सेट कर लीजिएगा नोटिफिकेशन की, जो भी आपको अच्छी लगे आपने यहाँ से सेट कर लेनी। ठीक है दोस्तों, ये लगाने के बाद आपने वापसी आ जाना है। ठीक है दोस्तों, ये सेटिंग करने के बाद आपके व्हाट्सएप के नोटिफिकेशन साउंड प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, अगर वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन के बटन को ज़रूर दबाइएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में।